अरे यार, अगर ऐसी लड़कियां इस दुनिया में है तो सोलर वाटर हीटर्स बनाने वाली सारी कंपनियां बंद पड़ जाएगी। दरअसल दोस्तों, इस लड़की के घर में बिजली नहीं थी और सोलर वाटर हीटर खरीदने के लिए इनके पास उतने पैसे भी नहीं होते। ऐसे में ये लड़की अपने दिमाग से ही बिना करंट और बिना सोलार प्लेट लगाए वाटर हीटर बनाती है, जिसे किसी ने भी आज तक सपने में भी नहीं सोचा होगा। आज अगर आपने ये वीडियो पूरा देख लिया तो पानी गर्म करने के लिए आपको 1 रुपया भी खर्च नहीं करना पड़ेगा। लेकिन ये गजब का घरेलू वाटर हीटर देखने से पहले आप लोग शिवजी और अल्लाह में से किसे ज्यादा पसंद करते हो? शिवजी को पसंद करने वाले वीडियो को लाइक करें और अल्लाह को पसंद करने वाले कमेंट करें। तो दोस्तों, ये देख लो, लड़की ने कितना गजब का घरेलू वाटर हीटर बना दिया।